A very warm and graceful evening to one and all present here for today's session. I, Professor Ashwini Admane, on the behalf of Likewise Patil Group of Institution, take his opportunity and welcome the galaxy of intellectuals, our invited guests, staff members, and the students for the one-day guest lecture on the topic of thermal power plant familiarization. So we are all aware about the current situation of pandemic, that is COVID-19, all over the world. And I wish everyone should remain safe and healthy at their places. But we cannot stop the journey of our learning, especially for the students who wish to exploit a bright future for them. So we all are surpassing all those limitations and restrictions put up by the pandemic by conducting the online classes and related activities of academics. And so these expert lectures are being a part of it. So now I would like to introduce our chief guest for today's session. So today we have very dynamic and experienced personality with us for this session, Mr. Naval Damle, sir. I welcome you, sir. Mr. Naval Damle, sir, is presently working as an assistant engineer, Mahajanco, CSTPS. Sir has also done M.Tech in integrated power system from ITMNU University. Sir has also done diploma in management finance. And sir has many more experience, like a certified energy manager, conducted energy audits at different sector. Again, sir has also having a trainer in thermal power plant. So I welcome you, sir, and over to you, sir. Please, we continue. Thanks a lot, ma'am. Thanks a lot, Pratik, sir. All dear students, so now we'll be continuing. What I would like to request everybody is, which would be the medium preferred for our session? I am comfortable in English, Hindi, as well as Marathi. So you can opt for anything. Technical terms, we will be covering in English only. As in the syllabus also, all technical terms are in English. But understanding part, I can continue in Hindi also, or Marathi also, or English also. It is up to you guys to choose which will be convenient for you. Because what I feel is, when we are trying to do an online session, basically the physical learning session and online sessions are very different. And what I want is, all of you guys should be interactive enough with the session and the information or the knowledge which I am trying to share. So everybody should try and get the maximum benefit out of it. Okay. So please tell me about which medium of instruction will be preferable, and we will be starting. Yes, please. My screen is visible to everybody? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Visible. Slides are moving. Slides are moving or not? Yes, please. Yes, sir. Okay, I'll request everybody to try and please keep your camera off so that it will be better for everyone. And we will be interacting for 1 to 1.5 hours. Okay. So we will be starting off with a small piece of a good thing. Which is the best 5-letter word you all have heard about? 5-letter word. It can be money. M-O-N-E-Y, money. We all love money, okay? Or it can also be sorry, S-O-R-R-Y. But basically, a 5-letter word which is very useful for everybody of us, and it is of great help, is smile. Because you cannot control others, but you can control your smile. So always try and control your smile. Always have a smile on your face. Wo bolte bhi hai ki chita ek bar jalati aur chinta pal pal jalati. So in life, various circumstances will be there and various things will be there.
always try and remember, we should always consider the things which are in our hands and leave the things which are not in our hands. Everyone will be having problems in life, but the best thing is to solve those problems. And if we are not able to solve those problems, then leave those problems. Always keep a smile on your face, because a smile always increases your face value. So if you cannot control others, always control your smile and always try and be happy with life. Okay, so we'll start off. Now, energy can neither be created nor be destroyed. It can only be converted from one form to another. So what we are doing exactly in a power plant? In a power plant, we are converting one form of energy into another form, and again that form into another form. Input and output are always proportional to each other. You all students know the number of hours you have studied for your exams and the marks that you get, that are always proportional to each other. Similarly, in a thermal power plant, what we are doing is we are utilizing different types of energy. We are utilizing heat energy from the coal, then kinetic energy from the turbine, then electrical energy from the generator. Okay. So what we are doing, we are just converting one form of energy into another form and then utilizing it. Basically, the three main aspects of any thermal power plant are: one is coal, which is the basic fuel. Then we need water, and then we need air, because for combustion of coal, without air there cannot be combustion. बचपन में हम एक एक्सपेरिमेंट करते थे, हम एक कैंडल जलाते थे और वो कैंडल जलाने के बाद उस कैंडल के ऊपर हमें ग्लास रख देते थे और फिर क्या होता था, फिर वो कैंडल बुझ जाती थी, क्योंकि वहां ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी नहीं रहेगी तो कोई भी जगह पे फायर नहीं लग सकती अगर ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी निकाल देते हैं. फायर एक्सटिंग्विशर का भी यही प्रिंसिपल होता है. फायर एक्सटिंग्विशर में हम ड्राई आइस या वाटर जब स्प्रे करते हैं ना, तो वहां का ऑक्सीजन खत्म हो जाता है, इसके वजह से जो फायर है वो किल हो जाती है. तो इसी प्रिंसिपल पे हम लोग चलते हैं. अभी हमने क्या किया है, थर्मल पावर प्लांट को समझने के हिसाब से इस प्लांट को हमने डिफरेंट डिफरेंट साइकिल्स में ये किया है: कोल साइकिल, कूलिंग वाटर साइकिल, कंडेंसेट साइकिल, वाटर ट्रीटमेंट प्लांट, फीड वाटर साइकिल, स्टीम फ्लो साइकिल, एस साइकिल एंड एयर एंड फ्ल्यू गैस साइकिल. सो व्हाट वी विल बी डूइंग, वी विल बी एनालाइजिंग वन साइकिल एट अ टाइम and trying to cover all the aspects of that cycle. Okay, first is our coal cycle. Coal is the basic fuel. Coal we take from railway, ropeway, as well as from trucks also. Some plants are there where coal mines are situated at near the plants, we use the trucks also. Now this is called as wagon tippler. ye aapko dikh raha hai, ye wagon tippler kya karta hai, ek wagon mein 60 से 70 टन कोयला हम भर के लाते हैं और वो वैगन क्या करेगा, वो वैगन को 180 डिग्री पूरा टिल्ट करेगा और जो कोयला है वो कोयला सीधा नीचे गिर जाएगा. मतलब इतने बड़े वैगन से अगर हम मैन्युअली कोयला बाहर निकालने जाएंगे तो हमारा टाइम बच जाएगा, लेकिन इस इंस्ट्रूमेंट की मदद से जल्दी जो कोयला है उसको अनलोड कर लेते हैं. दिस इज कॉल्ड एज कोल बंकर. अभी बंकर का काम क्या है, एक बंकर में 10,000 टन तक कोयला हम स्टोर करके रख सकते हैं और बंकर से कोयला जाता है कोल मिल में. अभी हम थोड़ा एक बार फ्लो समझते हैं कि बेसिकली फ्लो कैसा होता है कोयले का. ये हमारा बॉयलर है, बॉयलर इस प्रकार होता है, 72 मीटर्स का बॉयलर होता है. तो अभी हम समझेंगे कि बेसिकली कोल का फ्लो कैसा है, कोल का हम यूज कैसे करते हैं. सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले हम कोल माइंस में से कोल लाएंगे. आफ्टर दैट दैट कोल विल बी यूज्ड इन primary crusher and secondary crusher. That primary crusher and secondary crusher will be crushing the coal into small pieces. The size of it will be 100 mm by 100 mm. And then that coal we transfer with the help of conveyor belts into the bunker. Now, coal handling plant is located at a distance of 2 to 3 kilometers from the main plant. So the conveyor belt will be 2 to 3 kilometers. And that coal which is transferred to the bunker, from the bunker the coal gets into the coal mill. Now what is the function of the coal mill? The coal mill will convert that coal into fine powder. That fine powder we call it as pulverized coal. Pulverized coal, that pulverized coal with the help of FD fan and PA fan, we will
take that pulverized coal into the boiler, and with the help of that pulverized coal, we will ignite it. Okay, this is how a boiler looks. 72 meter is the height of the boiler, and at 72 meter, the boiler drum is located. Boiler drum is a device which is basically converting water into steam, and that steam we are utilizing to run our turbine. Force draft fan. We use force draft fan for taking the coal from the coal mill to the boiler, because the coal is in the powder form. We call it as pulverized coal. That pulverized coal we will take into the boiler, and any combustion process cannot go through without air. So PA fan will be giving hot air there for the combustion. Okay. So in the boiler, we are achieving this process of combustion with the help of coal, oil. Oil can be high fuel oil or light diesel oil. Then we have a igniter, and then we have air with the help of PA fan. Okay. So this is how our coal cycle works. The presentation is visible and the animation is working. From coal mines, we are taking the coal with the help of wagon tippler. Then the coal handling plant, we are using coal humps. From conveyor belt, it is coming into the bunker, and from bunker, it is going to the coal feeder, and after coal mill, the coal is going to the boiler. So this is how the coal cycle works. This is how the coal mill works. The coal will come, and the rotating parts will crush the coal into pulverized coal. Now here we also have some reject portion, means in that coal some materials are there which are not proper, which cannot be grinded. That coal we take out. That is called as coal reject. Now we'll try to go something deeper into coal. Basically, there are different types of coal: peat, lignite, bituminous, anthracite. These are the types of coal. When we burn the coal, the amount of heat energy taken out from that burning, we can calculate it, and that is called as gross calorific value, kilocalorie per kg. Means a coal which has higher gross calorific value will be emitting more amount of heat. Okay, so basically Indian coals have lower calorific value, calorific values in the range of 2500 to 3000 kilocalorie per kg, but Indonesian coals or Australian coals have higher calorific value in the range of 4000 to 4500 kilocalorie per kg. Higher the calorific value, lesser will be the ash content and moisture content in the coal. But Indian coals, we have bituminous and subbituminous coal. So in bituminous and subbituminous coal, the ash content is in the range of 40% to 50%. Means if we burn 1 kg of coal, we will have around 500 grams of ash. So that ash deposition and then that ash recycling is also a big process. Okay. Now we were talking about that in the boiler, we are creating a fireball. Now look, with the help of primary air fan, that is PA fan, and force draft fan, that is FD fan, we are taking coal and air in the boiler, and this boiler, we are creating fireball at the left hand side pass of the boiler. Okay. Now this is how the basic elevation is. Whenever we want to do burning or whenever we want to do combustion, what we are trying to achieve, we are basically having a fireball, and from all the four corners, we are spontaneously and at an equilibrium position, we are emitting coal, oil, then igniter and air, so that we will have a spontaneous combustion and a proper fireball will be created. This kind of firing is also known as tangential firing of boiler, tangential firing. So this was about our coal cycle. Dear students, is the coal cycle clear? If anybody has any doubts, you can ask me, please. We want to have some interactive session. If anybody has some doubts, you can ask, or we can go forward. Yes, please respond. Instead of raising your hands, you can directly ask me any question if you have, or we can go forward. There is no issue.
Okay, we'll yes, go. Akash and Akash, you can unmute yourself and ask the question. Or at the end of the session, we will have interactive session or doubt clearing session. Okay, sir, we can continue now. Okay, sir. Okay, we'll continue. Okay, so this was about the coal cycle. Okay, now we'll go to the condensate. Now, basically, what is a condensate? Now, in a power plant, what we are trying to achieve? We are trying to achieve maximum efficiency. Okay, so there are three parts in a turbine. Maximum efficiency achieve करने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं पहले समझिए. अगर आपको 20 लीटर्स वाटर गर्म करना है और आपने एक कंटेनर में 20 लीटर्स वाटर लिया और एक गैस पे उसको रख दिया और 15 मिनट उस वाटर को आप उबलने के लिए रख दिए, ठीक है. सेम आपने क्या किया, पांच अलग अलग कंटेनर लिए और पांच अलग अलग कंटेनर में चार चार लीटर अगर पानी आपने रखा और गैस की फ्लेम सभी जगह सेम रखी, तो आप ये देखेंगे कि छोटे कंटेनर में उतने टाइम में पानी ज्यादा गर्म हुआ है जबकि बड़े कंटेनर में पानी कम गर्म हुआ है. सेम प्रिंसिपल को हम लोग यूज करते हैं पावर प्लांट में. हमने क्या किया है, जो बॉयलर से स्टीम आ रही है उस स्टीम को सबसे पहले हम हाई प्रेशर टर्बाइन पे डालते हैं. हाई प्रेशर टर्बाइन के घूमने के बाद जो स्टीम बचेगी उसको हम वापस बॉयलर में भेजते हैं और उसी स्टीम को हम रीहीट और सुपरहीट करते हैं और उसी स्टीम को वापस लाते हैं इंटरमीडिएट प्रेशर टर्बाइन पे. और इंटरमीडिएट प्रेशर टर्बाइन से वो स्टीम जाएगी लो प्रेशर टर्बाइन पे. अभी कंडेंसेट क्या है, देखिए लो प्रेशर टर्बाइन पे स्टीम आने के बाद टर्बाइन घूमने के बाद क्या होगा, जो स्टीम बचेगी ना, हमने क्या किया है, हमने वो स्टीम को डंप किया है कंडेंसर में. और कंडेंसर का काम क्या है कि वो जो स्टीम है उसको फिर से वो कन्वर्ट करेगा वाटर में. कंडेंसर में हम लोग क्या करेंगे, कूलिंग वाटर के मदद से वो स्टीम पे हम लोग कूलिंग वाटर का स्प्रे करेंगे और उस स्टीम को हम लोग फिर से कन्वर्ट करेंगे वाटर में. उस पानी को हम लोग खींचेंगे विद द हेल्प ऑफ कंडेंसेट एक्सट्रैक्शन पंप, जिसको हम बोलते हैं सीईपी. इस कंडेंसेट एक्सट्रैक्शन पंप की मदद से हमने वो वाटर को फिर से बाहर खींचा. अभी हमको करना क्या है, हमको ये जो वाटर है हमको ये वाटर वेस्ट नहीं जाने देना है, हमको ये सेम वाटर यूज करना है. कहां पे, बॉयलर के ड्रम में हमको ये सेम वाटर लेके जाना है. बॉयलर के ड्रम में क्या काम हो रहा है, बॉयलर के ड्रम में हम लोग वाटर को कन्वर्ट कर रहे हैं स्टीम में फिर से, ठीक है. तो हम क्या करेंगे, इसी वाटर को विद द हेल्प ऑफ एलपी हीटर 1, एलपी हीटर 2, एलपी हीटर 3, डिरेटर, हम इसी वाटर को धीरे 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 गर्म कर रहे हैं. मतलब इसका टेम्परेचर हम धीरे धीरे बढ़ा रहे हैं. हमारा टेम्परेचर कितना होता है, फर्नेस का टेम्परेचर होता है 2500 डिग्री सेल्सियस तक और जो हमारा मेन स्टीम आता है एचपी टर्बाइन पे उसका टेम्परेचर होता है 540 डिग्री सेल्सियस और उसका प्रेशर होता है 180 केजी पर सीएम स्क्वायर. दिस इज कॉल्ड एज सब क्रिटिकल सिस्टम. और एक सुपर क्रिटिकल सिस्टम है, जो भी नए प्लांट्स आते हैं उसको सुपर क्रिटिकल बोलते हैं. सुपर क्रिटिकल में प्रेशर 200 केजी पर सीएम स्क्वायर के ऊपर रहता है. ओके, तो टर्बाइन पे जो स्टीम आ रही है उसका टेम्परेचर है 540. तो डायरेक्ट 540 तक किसी चीज को गर्म करना ज्यादा डिफिकल्ट है, तो इसलिए हम लोग क्या कर रहे हैं, हम स्टेप बाय स्टेप उसको धीरे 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 गर्म करेंगे और 540 डिग्री सेल्सियस तक उसको लेके जाएंगे. ओके, तो ये हमारा कंडेंसेट है. जो स्टीम एलपीटी पे आई उस स्टीम को हम लोग वेस्ट होने नहीं देंगे, उसी स्टीम को विद द हेल्प ऑफ वाटर ठंडा करेंगे और वाटर में कन्वर्ट करके विद द हेल्प ऑफ कंडेंसेट एक्सट्रैक्शन पंप उसको स्टीम को फिर से बाहर निकालेंगे. ओके, अभी कंडेंसेट तो हमारा हो गया. अभी कंडेंसेट के बाद क्या है, यही पानी हमको लेके जाना है. कहाँ लेके जाना है, बॉयलर के ड्रम में. और बॉयलर के ड्रम में विद द हेल्प ऑफ टर्बो सेपरेटर वी विल बी सेपरेटिंग वाटर एंड स्टीम. नाउ दिस इज हाउ इट इज गोइंग. फ्रॉम कंडेंसेट वी आर हीटिंग द वाटर स्लोली स्लोली विद द हेल्प ऑफ वेरियस एलपी हीटर, दैट इज लो प्रेशर हीटर. एंड आफ्टर लो प्रेशर हीटर with the help of boiler feed pump, that is called as BFP, boiler feed pump. These boiler feed pumps are of two types, either MDBFP, that is motor driven boiler feed pump, or TDBFP, turbine driven boiler feed pump. तो हमने क्या किया, हमने एक बड़ा सा स्टोरेज टैंक बनाया जिसमें कंडेंसेट से जो पानी आ रहा था उस पानी को हमने इकट्ठा किया. बाद में what we did, that water we are extracting with the help of this pump and taking that water towards the boiler drum. Before taking that water to the boiler drum, we are using high pressure heaters.
हमने पहले लो प्रेशर हीटर से पानी का टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ाया, उसके बाद फिर से हाई प्रेशर हीटर से उसका टेम्परेचर और बढ़ाया। मतलब ड्रम में जाने वाले पानी को ऑलरेडी हम लोग गर्म करके ही ड्रम में लेके गए, उसके बाद ड्रम में उसका कन्वर्शन फाइनल स्टीम में होगा और वही ड्रम की स्टीम आएगी हमारी एचपी टर्बाइन के ऊपर। तो दिस इज अवर फीड वाटर साइकिल। अभी देखिए एमडीबीएफपी जो होता है, एमडीबीएफपी का लोकेशन होता है 0 मीटर पे। 0 मीटर मतलब हमारा जो सरफेस लेवल है वहां पे। और बॉयलर ड्रम का हमने पिक्चर देखा था, बॉयलर ड्रम सबसे ऊपर होता है 72 मीटर हाइट पे। तो 0 मीटर से 72 मीटर पे किसी को अगर पानी पंप करना है तो मोटर का या पंप का रेटिंग बहुत ज्यादा होता है। बेसिकली हमारा एमडीबीएफपी का रेटिंग होता है 500 मेगावाट के लिए 10.7 मेगावाट। 10.7 मेगावाट इतना हमारा रेटिंग होता है एमडीबीएफपी का। इसीलिए इतना 10.7 मेगावाट अगर हम पावर खर्चा करेंगे तो हमारा ऑक्सिलरी पावर कंजम्पशन जो है वो ज्यादा बढ़ेगा। तो वो ऑक्सिलरी पावर कंजम्पशन नहीं बढ़ना चाहिए, इसीलिए हम लोग टीडीबीएफपी यूज करते हैं। टीडीबीएफपी का मतलब है टर्बाइन ड्रिवन बॉयलर फीड पंप। और टीडीबीएफपी में हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग स्टीम यूज कर रहे हैं जो ऑलरेडी हमारे पास अवेलेबल है। हम स्टीम से ही एक छोटे टर्बाइन को घुमाते हैं और उस टर्बाइन से ही कनेक्टेड एक पंप है जिस पंप की मदद से हम लोग पानी कहाँ लेके जा रहे हैं, बॉयलर के ड्रम में। तो दिस इज अवर फीड वाटर साइकिल, दिस इज कॉल्ड एज फीड वाटर साइकिल। दिस इज हाउ अवर टर्बाइन ड्रिवन बॉयलर फीड पंप लुक्स। वी हैव अ टर्बाइन एंड अ पंप, वी हैव ऑल्सो बूस्टर पंप एंड थ्रस्ट पैड्स। अभी देखिए फ्लो समझिए, कंडेंसेट जो कि एलपी टर्बाइन के नीचे से आता है, उस कंडेंसेट को डीरेटर और फीड स्टोरेज टैंक की मदद से हमने पंप की मदद से उसको लेके गए बॉयलर के ड्रम में। अभी टेम्परेचर देखिए, ये डीरेटर और फीड स्टोरेज टैंक के बाद इसका टेम्परेचर 165 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया है हमारे वाटर का टेम्परेचर। और उसके बाद हम इसको फिर से हीट करेंगे और लेके जाएंगे बॉयलर के ड्रम में। हमको मेन स्ट्रीम का टेम्परेचर कितना चाहिए, 540 डिग्री सेल्सियस, इतना ज्यादा। ठीक है, तो इस हिसाब से हमारा सिस्टम चलता है, इसको बोलते हैं फीड वाटर साइकिल। वैसे ये पंप घूमेगा और पानी बॉयलर के ड्रम तक पहुंचेगा। ठीक है, अभी देखिए बॉयलर जो होता है ना, तो हमारे पास डिफरेंट टाइप्स के बॉयलर आते हैं, लेकिन थर्मल पावर प्लांट में जो बॉयलर यूज होता है ना, उस बॉयलर में क्या है, हमने देखा था कोल साइकिल में कि जो बॉयलर का फायर बॉल है ना, वो फायर बॉल बॉयलर के अंदर है, और जो ट्यूब्स रहेंगे बॉयलर की, तो बॉयलर के ट्यूब्स में वाटर रहेगा। मतलब वाटर ट्यूब बॉयलर हम इसको बोलेंगे, क्योंकि ट्यूब्स में पानी है और फायर कहाँ पे है, अंदर। ट्यूब में फायर नहीं है, ट्यूब में सिर्फ वाटर है। तो ये बॉयलर के जो ट्यूब्स होते हैं, इन सारी ट्यूब्स में वाटर कंटिन्यूअसली सर्कुलेट होते रहता है, और ये सर्कुलेट होगा विद द हेल्प ऑफ अ पंप, दैट इज नोन एज बॉयलर सर्क्यूलेटिंग वाटर पंप, दैट इज बीसीडब्ल्यू, बॉयलर सर्क्यूलेटिंग वाटर पंप। ये पंप कंटिन्यूअसली चलते रहेगा और ये पंप कंटिन्यूअसली वाटर मेंटेन रखेगा। देखो बॉयलर एक बहुत रिस्की प्रपोजिशन है, अगर हमने इसको प्रॉपरली हैंडल नहीं किया तो बड़ा एक्सीडेंट भी हो सकता है। 2 साल या 1.5 साल पहले की बात है, एनटीपीसी के एक प्लांट में ही बॉयलर में बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ और 70 से 80 लोग मर गए थे। तो बॉयलर रन करना इतनी आसान काम नहीं है, सारे पैरामीटर्स सब चीजों को प्रॉपर मेंटेन करके रखना होता है, और सेफ्टी के इसमें कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते हैं। इसके लिए एक स्पेशल बॉयलर का इंस्पेक्टर भी होता है जो एवरी ईयर हमारा बॉयलर चेक करता है, उसका वैलिडिटी चेक करता है, और वो उसको लाइसेंस देता है कि ये 1 साल तक और चल सकता है, और उसका फ्रीक्वेंट चेकअप चलते रहता है कंटिन्यूअसली। ठीक है, ये था हमारा फीड वाटर साइकिल। अभी हम देखेंगे कि स्टीम कैसे फ्लो हो रहा है। हमने देखा कि कोल आया, उसके बाद कोल से हमने फायरबॉल बनाया, ठीक है, फिर एलपी टरबाइन के नीचे से कंडेंसेट निकाला, उसी फीड वाटर को हमने बॉयलर के ड्रम में डाला। अभी देखते हैं कि स्टीम कैसे फ्लो होती है, वो भी देखिए। बॉयलर के ड्रम से सबसे पहले स्टीम आएगी कौन से टर्बाइन पे, एचपीटी पे, हाई प्रेशर टर्बाइन। देखिए तीनों टरबाइन का प्रेशर अलग अलग है, आप प्रेशर भी देखिए और उसका टेम्परेचर भी देखिए। 170 का प्रेशर आया सबसे पहले कौन से टरबाइन पे, हाई प्रेशर टरबाइन पे। उसके बाद जब इंटरमीडिएट प्रेशर टरबाइन की बारी आई तो प्रेशर कम हो गया, प्रेशर कितना है सिर्फ 43 kg/cm² हो गया, 170 का 43 हो गया। और उसके बाद जब लो प्रेशर टरबाइन पे आया तो प्रेशर और कम हो गया, 7 kg/cm². अभी कैसा है, टरबाइन के जो ब्लेड्स होते हैं ना वो होते हैं एरोफॉइल शेप के। एरोफॉइल मतलब कैसे, कि वो क्या करते हैं, एक फिक्स ब्लेड रहेगा और एक मूविंग ब्लेड रहेगा।
और वो स्टीम को वो ब्लेड जी डायरेक्शन देते हैं अंदर घूमने के लिए, बराबर। अभी क्या होगा, टरबाइन जिस हिसाब से डिजाइन की है उसी हिसाब से अगर मैं प्रेशर दूंगा तो वो टरबाइन विथस्टैंड करेगी। मान लीजिए अगर इंटरमीडिएट प्रेशर टरबाइन को मैं 170 केजी का प्रेशर अगर दे दिया तो वो टरबाइन रह पाएगी क्या? वो टरबाइन डैमेज हो जाएगी। मुझे उस रेटिंग को फॉलो करना है, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं रीहीट, सुपर हीट और फीड वाटर हीटिंग, इन तीनों चीजों की मदद से हमारी जो इफिशियंसी है वो बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। थोड़ा इफिशियंसी भी नजर डालते हैं कि 210 मेगावाट का जो प्लांट होता है उसका ऑक्सिलरी पावर कंजम्पशन, मतलब प्लांट की ऑक्सिलरी चलाने के लिए उसको जो लगता है वो होता है 10 to 11%, और उसकी जो इफिशियंसी है उसकी इफिशियंसी होती है 31%। 500 मेगावाट का जो प्लांट होता है उसका ऑक्सिलरी पावर कंजम्पशन होता है 8 से 9%, और उसकी इफिशियंसी होती है 33%। 660 मेगावाट का जो प्लांट होता है उसका ऑक्सिलरी पावर कंजम्पशन होता है 5 to 6%, और उसकी इफिशियंसी होती है 36 to 37%। 800 मेगावाट का जो प्लांट होता है उसका ऑक्सिलरी पावर कंजम्पशन होता है 4 to 5%, और उसकी इफिशियंसी होती है 39 to 40%। हम क्या देख रहे हैं कि जैसे जैसे रेटिंग बढ़ रहा है ना वैसे ऑक्सिलरी पावर कंजम्पशन कम हो रहा है। मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं, हम उसी स्टीम को ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब हमारा ऑक्सिलरी पावर कंजम्पशन थोड़ा थोड़ा कम हो सके और हमारी इफिशियंसी ज्यादा ज्यादा बढ़ सके। फिर भी थर्मल पावर प्लांट की मैक्सिमम इफिशियंसी हम कितने रेंज में पकड़ सकते हैं, 40% to 42%, उसके ऊपर हमारी इफिशियंसी नहीं रहेगी। ठीक है, अभी देखिए कि हाई प्रेशर टर्बाइन के बाद इंटरमीडिएट प्रेशर टर्बाइन पे, और उसके बाद लो प्रेशर टर्बाइन, उसके बाद जनरेटर। ऑल द टर्बाइन्स आर कनेक्टेड ऑन द सेम शाफ्ट, देयर आर 7 बियरिंग्स बिटवीन एचपीटी, आईपीटी, एलपीटी एंड जनरेटर। द स्पीड ऑफ द टर्बाइन विल रिमेन कॉन्स्टेंट इररिस्पेक्टिव ऑफ द लोड। अभी देखिए 350 टन पर आवर कोल अगर मैं डालूंगा जिसका कैलोरीफिक वैल्यू 3000 किलो कैलोरी पर केजी होगा, और मेन स्टीम टेम्परेचर अगर 540 डिग्री सेल्सियस आएगा और प्रेशर 170 केजी पर सीएम स्क्वायर आएगा, तो 500 मेगावाट पर आवर ऐसा मेरा लोड आएगा। दिस इज हाउ द थियरी गोज। अभी जैसा अगर ये कम होगा, मान लीजिए 350 टन की जगह मैं 300 टन पर आवर कोयला डालूंगा, तो उधर 500 मेगावाट की जगह 450 मेगावाट ही आएगा। मान लीजिए अगर मैंने 350 टन भी डाला कोयला लेकिन कैलोरीफिक वैल्यू 3000 की जगह 2700 आ रही है, तो उधर लोड जो है वो कम होगा। तो इनपुट एंड आउटपुट आर ऑलवेज प्रोपोर्शनल टू ईच अदर। ओके, तो दिस इज हाउ द स्कीम ओवरव्यू इज, फ्रॉम ब्रॉयलर ड्रम टू हाई प्रेशर टर्बाइन, देन द एग्जॉस्ट ऑफ हाई प्रेशर टर्बाइन विल रिटर्न टू ब्रॉयलर, वी विल रीहीट एंड सुपर हीट दैट एग्जॉस्ट, इट विल गो टू इंटरमीडिएट प्रेशर टर्बाइन, आफ्टर इंटरमीडिएट प्रेशर टर्बाइन इट विल गो टू लो प्रेशर टर्बाइन एंड देन टू द कंडेंसर। ओके, तो दिस इज हाउ। अभी कंडेंसर के बाद भी देखिए कि हमने सीईपी से जो पानी बाहर निकाला है उसको लो प्रेशर हीटिंग किया, फिर उसी पानी को हमने मोटर ड्रिवन या टर्बाइन ड्रिवन बॉयलर फीड पंप से लेके गए एचपी हीटर में। आप सब जगह नोट कीजिए कि जो टेम्परेचर आपको दिख रहे हैं कंडेंसर के पास पानी का टेम्परेचर देखिए 30 डिग्री सेल्सियस, उसके बाद एचपी हीटर के पास पानी का टेम्परेचर देखिए 170 डिग्री सेल्सियस, उसके बाद जब बॉयलर में जा रहा है टेम्परेचर देखिए 250 डिग्री सेल्सियस, उसके बाद बॉयलर के ड्रम में देखिए 350 डिग्री सेल्सियस। मतलब हम क्या कर रहे हैं, हम ग्रेजुअली टेम्परेचर ऑफ वाटर वी आर इंक्रीजिंग, ऑल्सो प्रेशर ऑफ द सेम वी आर इंक्रीजिंग, ग्रेजुअली वी आर डूइंग दिस। ओके, तो इसमें कंडेंसर जो होता है, कंडेंसर में हम स्टीम का कंडेंसेशन करने के लिए सीसीडब्ल्यू पंप यूज करते हैं, क्लोज सर्क्यूलेटिंग वाटर पंप। ये वाटर कंटिन्यूअसली सर्क्यूलेट करते रहेगा कंडेंसर में, इसका 30 डिग्री का इनपुट रहेगा और 40 डिग्री का आउटपुट रहेगा। मतलब 30 डिग्री का ठंडा पानी डालेंगे स्टीम को कंडेंस करने के बाद, वो वाटर का टेम्परेचर बढ़ेगा, उसको फिर से हम सर्कुलेट करते रहेंगे। ठीक है, दिस इज हाउ अवर स्टीम साइकिल गोज। तो अभी हमने क्या किया, हमने कोल साइकिल देखी, कंडेंसेट साइकिल देखी, फीड वाटर साइकिल देखी और स्टीम साइकिल देखी। अभी सबको थोड़ा मिक्स करते हैं, ठीक है, और एक एक साथ देखते हैं कैसा हो रहा है। देखिए आप एनिमेशन को ये करिए कैसा हो रहा है। सबसे पहले ये दिख रहा है बॉयलर में फायर बॉल, इसमें एयर, ऑयल, कोल मिल, ठीक है, कोल का फायरिंग हो गया, बॉयलर के ड्रम में वाटर का कन्वर्शन हो गया स्टीम में। जो ग्रीन दिख रहा है वो सारा वाटर है, जो डॉटेड दिख रहा है वो स्टीम है। स्टीम आ गई एचपी टर्बाइन पे, एचपी टर्बाइन घूमा, स्टीम वापस जाएगी अभी बॉयलर में, आईपी टर्बाइन, एलपी टर्बाइन, जनरेटर, एलपी टर्बाइन के नीचे कंडेंसर, कंडेंसर के नीचे सीईपी घूमा, सीईपी घूमने के बाद पानी गया स्टोरेज टैंक में, एलपी हीटर को होके गया पानी,
उसके बाद बॉयलर फीड पंप से पानी फिर से गया इकोनोमाइजर को लेके फिर से बॉयलर ड्रम में, मतलब क्लोज्ड लूप में हम लोग प्लांट को चला रहे हैं और इफिशियंसी बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, अभी स्टीम फ्लो साइकिल ये आप इसको देखिए एनिमेशन को, स्टीम फ्लो कैसे हो रहा है हमारा देखिए, टरबाइन घूम रहा है, मेन स्टीम जो आ रहा है सबसे पहले एचपी टरबाइन पे 540 डिग्री सेल्सियस उसका टेम्परेचर है, 170 केजी पर सीएम स्क्वायर उसका प्रेशर है। अभी जो उसका एग्जॉस्ट है ना एग्जॉस्ट, उस एग्जॉस्ट को हमने बोला है कोल्ड रीहीट। ठीक है, उस कोल्ड रीहीट को बॉयलर में जाने के बाद उसको हम फिर से गर्म करते हैं और उसको फिर बनाते हैं हॉट रीहीट। दिस हॉट रीहीट इज गोइंग टू आईपीटी एंड आफ्टर आईपीटी इट इज गोइंग टू एलपीटी। ओके, तो बेसिकली सुपर हीटिंग, रीहीटिंग एंड फीड वाटर हीटिंग, दीज आर द थ्री प्रोसेसेस व्हिच इंक्रीज द थर्मल पावर प्लांट इफिशियंसी। अभी हमने देखा कि वाटर तो हम लोग बहुत सारा यूज कर रहे हैं, लेकिन सेम वाटर यूज कर सकते हैं क्या? नहीं, हमको वाटर का ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। अभी वाटर का कौन कौन सा ट्रीटमेंट हम लोग करते हैं? ठीक है, तो सबसे पहले किसी डैम से हम लोग वाटर लेते हैं, जैसे चंद्रपुर के केस में हमारे पास इराई डैम है, उस इराई डैम से हम लोग वाटर लेते हैं। सबसे पहले वाटर का सेडिमेंटेशन, क्लैरिफिकेशन, ग्रेविटी फिल्टर और वाटर फिल्ट्रेशन करते हैं, मतलब सबसे पहले वाटर का प्री ट्रीटमेंट होता है, वाटर को साफ किया जाता है। उसके बाद हमको तीन टाइप के वाटर की जरूरत है, एक होगा डीमिनरलाइज्ड वाटर जो हम बॉयलर में यूज करेंगे, डीएम वाटर बोलते हैं, एक होता है कूलिंग वाटर जो प्लांट में सब जगह कूलिंग के लिए यूज करेंगे ऑक्सिलरीज के लिए, और एक रहेगा डोमेस्टिक वाटर। ठीक है, तो डीएम वाटर और सॉफ्टन वाटर, ऐसे दो टाइप के वाटर रहेंगे। इसके लिए हम लोग डिफरेंट केमिकल्स यूज करते हैं, एलम यूज करते हैं, टूटी यूज करते हैं, सोडियम यूज करते हैं। ठीक है, अभी कूलिंग वाटर का साइकिल देखिए, हमने कूलिंग वाटर का साइकिल देखा था कि एलपी टरबाइन के नीचे कंडेंसर को से हमको स्टीम को कंडेंस करना है, तो हमारे पास ये एसीडब्ल्यू और सीसीडब्ल्यू सिस्टम होते हैं। ये एसीडब्ल्यू और सीसीडब्ल्यू जिसको हम बोलते हैं क्लोज्ड कूलिंग सर्कुलेटिंग वाटर और ऑक्सिलरी कूलिंग सर्कुलेटिंग वाटर, इसका एक बड़ा सा सम्प होता है, मतलब एक बड़ा सा टैंक रहेगा, उस बड़े से टैंक से कंटिन्यूअसली विद द ये बटरफ्लाई वाल्व ओपन होगा और यहाँ से कंटिन्यूअसली पानी आते रहेगा और गर्म पानी भी फिर से वापस जाते रहेगा। ठीक है, ये बटरफ्लाई वॉल्व जो है ये कंट्रोल होता है, अभी देखते हैं कैसा ऑपरेट होता है। दिस इज हाउ द बटरफ्लाई वॉल्व इज, एनिमेशन में आप देखिए कि सम से पानी आया, बटरफ्लाई वॉल्व ऑपरेट हुआ और उसके हिसाब से कंडेंसर से फिर कूलिंग टावर से वापस गए। दिस इज हाउ द सिस्टम इज रनिंग। ओके, अभी कुछ हमारे जो वॉल्स होते हैं ना वो हाइड्रोलिक वॉल्स होते हैं जो पावर सिलेंडर से यूज करते हैं, कुछ वॉल्स हम लोग मोटराइज ऑपरेट करते हैं, कुछ पावर सिलेंडर से यूज करते हैं। अभी इसमें दिख रहा है आपको पावर सिलेंडर, ये देखिए कैसा ऑपरेट होता है पावर सिलेंडर। पावर सिलेंडर ऑपरेट जैसे होता है वैसे प्रेशर ये बढ़ेगा और यहाँ ऑपरेट होगा और फिर उसका पोजिशन होगा और ओपन रहेगा वॉल्व और फिर वॉल्व क्लोज होगा एज पर पोजिशन। फ्लो मतलब फ्लो चालू होगा या फ्लो बंद होगा विद द हेल्प ऑफ दिस पावर सिलेंडर, जैसे पावर सिलेंडर ऑपरेट हुआ वैसे फ्लो ओपन होगा। अभी कैसा है कि थर्मल पावर प्लांट जो है, इफ यू टॉक अबाउट इंडिया, अबाउट 60% ऑफ अवर एनर्जी नीड्स आर बीइंग मेट बाय थर्मल पावर प्लांट टुडे, एज ऑफ टुडे। ओके, टोटल द इंडियन कैपेसिटी इज 393 गीगावैट एंड आउट ऑफ दैट 393 गीगावैट अराउंड 60% इज थ्रू कोल ओनली। नाउ द बेसिक प्रॉब्लम ऑफ कोल इज द ऐश, इंडियन कोल्स कंटेन 40-50% ऐश and deposition of this ash is a major issue. कहां कहां से ash निकलता है वो देख लेते हैं। बॉयलर के बॉटम से ash निकल सकता है जिसको हम बोलते हैं बॉटम ash। बॉयलर के बाद एक ESP लगा होता है, ESP को बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर, वहां से भी ash निकलेगा और एक कोर्स ash, इन तीनों जगह से ash निकलेगा। तो हम लोग क्या करते हैं, हम तीनों जगह से ash निकालते हैं, उस ash को water के साथ mix करते हैं और with the help of ash disposal system and various pumps we are dumping that slurry into a ash bund. What is ash bund? Ash bund basically एक बड़ा सा तालाब है और उस तालाब में हमने क्या किया, उस तालाब में हम ash और water को dump कर देते हैं। इसमें ratio कैसा होता है, 70% ash होती है, 30% water होता है, और water वहां जाने के बाद हम क्या करेंगे, उस water को recycle करेंगे और उसी water को फिर से use करते रहेंगे। ash bund का location के location से 15 या 20 किलोमीटर दूर होता है, मतलब 15-20 किलोमीटर विद द हेल्प ऑफ पंप हमको अगर वो स्लरी को ट्रांसपोर्ट करना है तो पंप का रेटिंग भी ज्यादा रहेगा, इसीलिए हम उनको एश सीरीज बोलते हैं, सीरीज ऑफ पंप्स रहते हैं। तो
ऐसा हमारा काम करता है, सीरीज ऑफ पंप्स और लाइंस रहेंगी जिसकी मदद से हम सीधा ऐश को डिस्पोज करेंगे इन ऐश डिस्पोजल सम्स। कभी कभी ये जो पाइप्स होते हैं जिसमें से हमारा ऐश और वाटर जा रहा है उसमें लीकेजेस भी होते हैं। दिस इज ऑफ द सिस्टम इज पावर प्लांट एंड द वेरियस ऐश डिस्पोजल सिस्टम। अभी इसमें एक चीज बताना चाहूंगा मैं कि जो नए प्लांट्स होते हैं सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी वाले, इसका कोल का ग्रॉस कैलोरीफिक वैल्यू 4000 किलो कैलोरी से ऊपर होता है तो उसमें ऐश कंटेंट बहुत कम होता है, हार्डली 10 से 15% ऐश कंटेंट होता है। इसीलिए उनको इतना बड़ा ऐश पॉन्ड बनाने की जरूरत नहीं है और ऐश वहां पे डंप करने की जरूरत नहीं है। एक तो उसमें से बहुत कम ऐश निकलेगी और जो ऐश कम निकलेगी अभी उस ऐश का भी नया नया यूटिलाइजेशन चालू हो गया है। हम लोग ऐश की ब्रिक्स यूज करते हैं, हम लोग सीमेंट रोड के कंस्ट्रक्शन में भी ऐश यूज करते हैं, बहुत सारी सीमेंट फैक्ट्रीज को भी ऐश दिया जाता है। लेकिन उनको कौन सा ऐश चाहिए? जिस कोल का कैलोरीफिक वैल्यू ज्यादा है उसका ऐश उनके काम का है। लेकिन जो सब बिटुमिनस कोल है या और भी नीचे ग्रेड का कोल है 2500 कैलोरीफिक वैल्यू या 2000 कैलोरीफिक वैल्यू, उसका जो ऐश है उसका ऐश उनके ज्यादा काम का नहीं है। जो हाई ग्रेड कोल होते हैं ना उसका ऐश जो है वो उनके काम का है। तो इसीलिए सभी पावर सेक्टर की कंपनीज भी अभी ज्यादा से ज्यादा हाई ग्रेड के प्लांट्स ही डाल रहे हैं सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी वाले, और उसका जो ऐश है वो ज्यादा से ज्यादा हम लोग यूज करते हैं। अभी ये हो गया ऐश साइकिल, अभी हम देखेंगे एयर एंड फ्लू गैस साइकिल, फ्लू गैस और एयर कैसा जाता है। अभी आप एक चीज समझिए, अभी आपने सबने पावर प्लांट दूर से तो देखा ही है, पावर प्लांट की चिमनी देखी है। फ्रॉम द चिमनी द मैटर विच इज टेकन आउट, दैट मैटर इज कॉल्ड एज सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर, वी कॉल इट दैट SPM, सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर। द फ्लू गैस इन द बॉयलर विच इज नॉट बर्नड एंड दैट गैस, व्हाट दैट गैस विल डू, दैट गैस विल लोअर द इफिशियंसी ऑफ द बॉयलर, इट विल लोअर द हीट ट्रांसफर। क्या होगा, बॉयलर में हम जब फायरबॉल क्रिएट करते हैं तो कोयला डालने के बाद कुछ कोयला जलेगा कुछ कोयला नहीं जलेगा, जो कोयला नहीं जलेगा ना वो ऐश के रूप में या अनबर्न के रूप में जो रहेगा वो बॉयलर के शेप के वजह से कुछ तो नीचे गिरेगा, लेकिन बहुत सा ऐसा है जो इन द फॉर्म ऑफ सूट, सूट या ऐश वो बॉयलर के जो वॉल्स होते हैं ना उस वॉल्स में चिपक जाएगा। और अगर इस बॉयलर के वॉल्स से कोयला चिपक के रहेगा तो हमारा जो हीट ट्रांसफर प्रोसेस का बेसिक होता है कंडक्शन कन्वेक्शन और रेडिएशन, उसके हिसाब से बॉयलर का इफिशियंसी हमारा डाउन होते जाएगा। तो वो जो चिपका हुआ सूट है ऐश है उसको हम निकालते हैं विद द हेल्प ऑफ LRSB, लॉन्ग रिट्रेसेबल सूट ब्लोअर, और मोटर WSB, दैट इज वॉल सूट ब्लोअर। तो उसके मदद से हम लोग वो उसको स्क्रैप करते हैं और उसको स्क्रैप करके नीचे गिराते हैं, कोनिकल शेप होने के वजह से वो नीचे गिरेगा और नीचे गिरा हुआ जो है उसको वाटर मिक्स करके हम लोग ऐश बर्न में डालेंगे। अभी इसमें ESP क्या है, ESP बेसिकली इज इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर। इवन आफ्टर द अनबर्नड और द ऐश व्हिच इज नॉट ऑफ अवर यूज, इवन आफ्टर दैट रिमूवल देयर आर सम फ्लू गैसेस व्हिच आर नॉट टेकिंग पार्ट इन कंबस्शन एंड लोअरिंग द इफिशियंसी ऑफ अवर सिस्टम। सो ऑल दीज फ्लू गैसेस वी नीड टू एक्सट्रैक्ट दोज फ्लू गैसेस and take them out from the chimney to the atmosphere. There are various flue gases like SOx, NOx, etc., etc. Now, to take that gases out from the chimney, what we do? We use induced draft fan, that is ID fan, induced draft fan. That induced draft fan is located just beneath the chimney, and that induced draft fan will be creating a high negative pressure. मतलब वो induced draft fan क्या करेगा? वो एक हाई निगेटिव प्रेशर से खींचेगा जो फ्ल्यू गैस हमारे बॉयलर का कम्बशन में प्रॉब्लम कर रहे हैं उन गैसेस को वो खींचता है और ESP के बाहर से वो चिमनी के थ्रू एटमॉस्फेयर में रिलीज करता है। अभी देखिए ESP में हम लोग क्या कर रहे हैं, ESP में उन्हीं फ्ल्यू गैसेस में से भी जितना ऐश को हम गिरा सकते हैं उतना ऐश को हम लोग यूटिलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, वो ऐश को हम लोग वहां से बाहर निकाल रहे हैं। चिमनी का SPM जितना कम रहेगा उतना एटमॉस्फेयर का पोल्यूशन कम होगा, लेकिन जितना चिमनी का SPM ज्यादा रहेगा उतना एटमॉस्फेयर का पोल्यूशन कम होगा। अभी देखिए महाजन को तो 2004 में एस्टेब्लिश हुई आफ्टर इलेक्ट्रिसिटी एक्ट, सबसे पहले ये था MSEB, महाराष्ट्र स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड। तो जब MSEB की स्थापना हुई थी सामाजिक विकासाच्या उद्देशाने सर्वांगीण महाराष्ट्राचा विकास करण्यासाठी आणि सर्वांना विजेची गरज पुरेशी भागवण्यासाठी महाराष्ट्र राज्य विद्युत मंडळाची स्थापना झाली। तो तब हमारा गोल क्या था, तब हमारा गोल था कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट होना चाहिए, इसीलिए महाराष्ट्र के सभी हिस्सों में प्लांट डाले गए, भुसावल, नासिक,
परली, पारस, कोराडी, खापरखेड़ा, उरन, ऐसे सब अलग अलग लोकेशंस पे प्लान डाले गए, ठीक है। और जहां जहां प्लान डाला जाता है वो पूरे एरिया की इकोनॉमी इंप्रूव होती है, वहां पे डेवलपमेंट होता है। अभी जब वहां पे ऑब्जेक्टिव था सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करना, तब इतना इशू नहीं था कि इफिशियंसी कितना होना चाहिए, चिमनी का आउटसाइड एसपीएम है उसका रेगुलेशन कितना होना चाहिए, पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का रेगुलेशन कितना होना चाहिए। लेकिन जैसे जैसे हम लोग धीरे धीरे आगे बढ़े और जैसे जैसे ऑल ओवर द वर्ल्ड पोल्यूशन के लिए जागृति बढ़ते गई, पेरिस का क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट हो या क्योटो प्रोटोकॉल एग्रीमेंट हो, जिसमें अभी इंडियन गवर्नमेंट ने कमिट किया है कि हम हमारा कार्बन इमिशन जो है वो धीरे धीरे कम करेंगे, इसके बाद हम थर्मल पावर के प्लांट्स नहीं डालेंगे, हम लोग ज्यादा फोकस करेंगे रिन्यूएबल एनर्जी पे, ओके। तो जैसे जैसे ये सारा सिस्टम बढ़ते गया, इसके नॉर्म स्ट्रिंजेंट होते गए, वैसे वैसे पावर प्लांट्स में नए नए डेवलपमेंट्स आते गए ताकि ज्यादा से ज्यादा पोल्यूशन को कंट्रोल में रखा जा सके। चिमनी का हाइट होता है 275 मीटर, इतना। तो 275 मीटर से हम लोग वो जो गैसेस है वो एटमोस्फियर में इमिट करते हैं। आज से 30 साल पहले जब प्लांट बना, तब प्लांट के आसपास कोई भी ज्यादा लोग नहीं रहते थे क्योंकि तब सिटी इतना बड़ा था ही नहीं। लेकिन आज अभी आप नागपुर की बात करेंगे तो कोराडी में प्लांट के आसपास का पॉपुलेशन कितना बढ़ गया है, खापरखेड़ा के प्लांट के आसपास का पॉपुलेशन कितना बढ़ गया है। तो 20 साल या 25 साल पुराने जो प्लांट्स है इनमें अभी नए नए मॉडिफिकेशंस की जरूरत है ताकि जो लेटेस्ट पोल्यूशन कंट्रोल नॉर्म्स है उन नॉर्म्स को ये प्लांट सेटिस्फाई कर सके। अभी ईएसपी देखते हैं क्या होता है। ईएसपी बेसिकली इज इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर। अभी आपने रेक्टिफॉर्मर भी सुना है और आपने ट्रांसफॉर्मर भी सुना है, सब इलेक्ट्रिकल के बंदे हैं। तो ये ईएसपी क्या करता है, ईएसपी में हमारे पास होता है रेक्टिफॉर्मर। रेक्टिफॉर्मर मतलब ट्रांसफॉर्मर और रेक्टिफायर, इन दोनों का मिक्सचर। ये क्या करता है, हम लोग इसको एसी सप्लाई देते हैं 415 वोल्ट एसी और उसको कन्वर्ट करते हैं 70 केवी डीसी में, ओके। अभी आप देख सकते हैं कि जो फ्ल्यू गैस हमारा फ्लो हो रहा है ना, वो फ्ल्यू गैस फ्लो होते रहेगा और नीचे हम इलेक्ट्रोड डालेंगे, उस इलेक्ट्रोड में हम 70 केवी डीसी देंगे। तो 70 केवी डीसी देने से क्या होगा कि जो भी डस्ट के पार्टिकल्स है ना, वो सारे डस्ट के पार्टिकल्स उस इलेक्ट्रोड को चिपकेंगे ड्यू टू चार्ज, और वो जो चार्ज पार्टिकल जब उसको डस्ट को चिपक जाएंगे इलेक्ट्रोड को, तो हमारे पास एक रैपिंग मैकेनिज्म रहेगा हैमर जैसा, उस रैपिंग मैकेनिज्म को यूज करेंगे हम लोग और उसको हम नीचे गिराएंगे। मतलब एक इमिटिंग इलेक्ट्रोड रहेगा, एक कलेक्टिंग इलेक्ट्रोड रहेगा, ये 70 केवी इमिट करेगा, यहाँ पे सारे पार्टिकल चिपकेंगे, फिर हम इसको हैमर करेंगे तो वो नीचे गिरेंगे और कोनिकल शेप होने की वजह से नीचे हम उसको कलेक्ट करेंगे। फिर दिस इज हाउ द प्रोसेस इज, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर। तो ये हमारा ऐसा पूरा बड़ा सा होता है जिसको हम मूविंग इलेक्ट्रोस्टैटिक ईएसपी बोलते हैं, जिसमें ट्रांसफॉर्मर रेक्टिफायर लगे हैं। एक इनलेट हमारा कहाँ से आ रहा है, बॉयलर से हमारा इनलेट आ रहा है, और हमारा आउटलेट कहाँ जा रहा है, आउटलेट हमारा जा रहा है चिमनी में। ये ईएसपी और चिमनी, इसके बीच में ही हमारा आईडी फैन लगा होता है, इंड्यूस्ड ड्राफ्ट फैन, जो यहाँ से एक निगेटिव प्रेशर क्रिएट करेगा और गैसेस को अपनी ओर खींचेगा, और बीच में हमारा इलेक्ट्रोड चार्ज रहेगा, वो पार्टिकल्स को अट्रैक्ट करेगा, फिर उसको रैपर करने के बाद नीचे कोनिकल शेप दिख रहा है आपको, उस कोनिकल शेप से हम लोग उसको बॉटम एच में डालेंगे और उसको हम लोग एच बन की तरफ भेज देंगे। तो हमने डिस्कस किया था टर्बाइन ड्रिवन बॉयलर फीड पंप। सो दिस इज हाउ द टर्बाइन ड्रिवन बॉयलर फीड पंप इज, फ्रॉम अ स्टीम यूज्ड इन द प्लांट ओनली वी जनरेट एंड वी यूज अ पंप टू टेक द वॉटर फ्रॉम 0 मीटर टू द 72 मीटर। दिस इज अवर MDBFP, दैट इज मोटर ड्रिवन बॉयलर फीड पंप। This is motor driven, 10.7 megawatt. This is the rating, 10.7 megawatt. Okay. This is also TDBFP only. This is how our system looks, turbine generator unit. The green casing is the generator casing. Red casing is the LP turbine. Blue casing is the IP turbine. And behind IP turbine, we have HP turbine. HP turbine has the 17 stages. IP turbine has 13 stages. And LP turbine has 26 stages. We have a generator that is 500 megawatt in rating, 500 megawatt, 588 MVA, 21 kV, 16.7 kilo amperes, that is the 16.7 kilo amperes, that is the current rating, 3.5 bar, that is the hydrogen pressure. We are using double star winding of the generator for cooling of the generator rotor, for cooling of the generator rotor and cooling of the generator stator. We have different aspects. For cooling the rotor, we use hydrogen gas.
and for cooling the stator, what we are using for cooling the stator, we are using DM water. Okay, this is a 500 megawatt unit picture. This is how our control room is. In the control room, we use a distributed control system, that is DCS. Means any physical quantity we convert into electrical signal, and with the help of the computer and the human machine interface program and the pro control or any software, what we are using, with the help of click of a mouse, you can make a pump on or make a pump off. The screen where time and megawatt is written, 449 is the megawatt, 1746 is the time. That screen also we have different buttons, that is the analog system. Analog system means a pump can be made on using a specific button only. But in case of distributed control system, there will be n number of computers, and with the help of that n number of computers, we can make any pump or any system on or off. With the DCS system, we will have different advantages. We have trends of current, voltage, temperature, pressure. Means any tripping, we can analyze better, and with the help of proper analysis, we can hope and we can correct any mistakes if there, and the reoccurrence of tripping can be avoided with the help of these different things. Okay. This is our cooling water pump house, ACW and CCW system for cooling and condensate. We use this system. This is our colony, Urjanagar colony. This was our steam turbine overview. So at CTPS, basically we have as of now 5 units of 500 megawatt and 2 units of 210 megawatts. The total capacity is 2920 megawatt. The total consumption for one day of coal is about 45,000 tons. 45,000 tons is the coal requirement, and the water requirement in meter cube per hour is about 23,000 meter cube per hour is our water requirement for a day. The coal handling plant always has a storage of about 7 days of stock. Means minimum 3 lakh tons of coal we keep in our coal handling plant as a storage, because the coal comes in rail wagons. If there is some strike in railways or if there are some other problems due to which coal cannot be transported, then we always require some 7 days stock, which is kept in buffer for our use. Okay. This is our boiler overview. From boiler drum, from coal mill, we go to furnace. From furnace, main steam to HPT, and coal reheat from HPT, then hot reheat to IPT and LPT. Then we have PA fan, FD fan, ID fan, and then chimney. And from chimney, we go to the atmosphere. Okay. So this was regarding different cycles in the power plant. Okay. All of you are free to ask various questions if you like. I request to please ask questions. Yes, dear students. Yes, any student is having any doubt, please unmute yourself and ask the question to our expert. Yes, anyone? Damini, Sriya, Harshal, Harshal Vankhede, please unmute yourself and then ask the question. Don't raise your hand only. Unmute yourself and then ask the question. Harshal? Hello, sir. यस प्लीज सर, हम स्टीम पावर प्लांट में वाटर को रीयूज नहीं कर सकते सर? हम वाटर को मैक्सिमम जगह रीयूज कर रहे हैं. जैसा मैंने एग्जांपल दिया कि जो स्टीम एलपी टरबाइन से नीचे आ रही है कंडेंस करके हम लोग यूज करेंगे. उसके बाद एश के लिए भी हम जो वाटर मिक्स कर रहे हैं उस वाटर को भी हम रिसाइकल कर ही रहे हैं. पूरा पावर प्लांट जो है वो क्लोज लूप में ही चल रहा है, इसलिए हम लोग वाटर स्टीम सभी चीजों को मैक्सिमम रिसाइकल जितना कर सकते हैं उतना रिसाइकल कर रहे के ही प्रोसेस चला रहे हैं. हाँ हर्षल पूछिए.
Yes, any further questions, students? हाँ हर्षल पूछिए. Harshal raised your hand. Unmute yourself, Harshal, and then ask the question. Harshal? I think there is a network issue, sir. Okay. Sir, so we will end this session here, sir. So let me give you a short vote of thanks for this. I will need some 2-3 minutes, please. Okay, sir. All dear students, thanks a lot for patient hearing. I'll like to share a short story with all of you guys. Okay. Basically, whenever we are in a plane or whenever we try to be in a plane, we all are aware that the takeoff or the landing of the plane is always completely beyond us. Okay. We can do nothing about the takeoff. It is completely in the hands of the pilot. And when it comes to landing also, it is completely beyond us. But what is in our hand is what we do during the journey. During the journey of in the flight, what we do is in our hands. So try to have an analogy of this with your life. We didn't choose our parents, the nation we are born in, or the city we are born in, or the socioeconomic status we are born in, the religion we are born in, or the looks we are born with. This is not in our hands. What we should do is we should try to live our life properly. The choices that we take is in our hands. The proper choices in life, B for birth, C for choices, and D for death. If we take proper choices in our life, we will always lead a good life. And if we don't take proper choices in our life will become a mess. So always try and take proper choices. So basically, being a male is a matter of birth. Being a man is a matter of age. But being a gentleman is a matter of choice. Our life is a gift of God. But if we live our life like true gentlemen and true gentlewomen, then it will be our gift to God. When I talk about true gentlemen and true gentlewomen, it is such that there are various portions in the society who don't have basic needs. रोटी कपड़ा मकान ये चीजें भी बहुत से लोगों को नसीब नहीं हो रही है. और अगर हम एक थोड़े से ठीक ठाक एटमोस्फेयर में हैं, हमको ये सारी बेसिक नीड्स अचीव हो रही है, तो हमारा एक छोटा सा कर्तव्य बनता है समाज के प्रति कि हम समाज में एक पॉजिटिव चेंज लाने की कोशिश करेंगे. हम अपने एंड से जितनी भी मदद जब भी हो पाएगी, कुछ अनाथ आश्रम है, कुछ वृद्धाश्रम है, हम वहां पे कुछ छोटी मोटी मदद हमेशा करते रहेंगे ताकि इस समाज में एक पॉजिटिव चेंज आए. और ये नए जनरेशन का काम है. अगर हम सब लोग एक प्रॉपर समाज बनाने के हिसाब से एक प्रॉपर पॉजिटिव चेंज लाएंगे तो इस समाज में पॉजिटिव चेंज हमेशा आएगा. तो मेरी सबसे रिक्वेस्ट रहेगी कि हमेशा जिनको मदद की जरूरत है, जो अपने से किसी मामले में कम है, उनको मदद की जरूरत है और हम वो मदद कर सकते हैं, तो हमेशा हमने सोचना चाहिए कि मुझे कुछ ना कुछ मेरे इनसे मदद करनी चाहिए. ऐसा सोच के कुछ नहीं होगा कि मुकेश अंबानी बहुत रईस है तो मुकेश अंबानी ने सारी इंडिया की गरीबी मिटा देनी चाहिए. मुकेश अंबानी तो करोड़ों में खेलता है, लेकिन कुछ 10, 15, 20, 25 कुछ तो हमारे पास भी है ना. तो अगर हम छोटा सा कदम उठाएंगे तो ये समाज भी निश्चितपणे छोटा सा कदम उठाएगा. तो हमको सबको एक चीज करना है कि हमको सबको समाज में एक पॉजिटिव चेंज लाने के हिसाब से, एक अच्छा चेंज लाने के हिसाब से सबको अच्छे काम करने हैं. ब्लड डोनेशन भी उसमें से एक अच्छा काम है. आप सभी अभी 18 ईयर्स के ऊपर है, सब लोग आप ब्लड डोनेट कर सकते हैं. साल में 3 बार हम लोग मिनिमम ब्लड डोनेट कर ही सकते हैं, जिससे कोई प्रॉब्लम नहीं है. और मेडिकल में भी ये सब बोलते हैं कि ब्लड डोनेशन बॉडी के लिए भी अच्छा है और इससे दूसरों की भी मदद होती है. तो हमेशा ये एक अच्छा अपने लिए डालिए. सब लोगों को सर्वांना सर्वकाळ सर्व शुभेच्छा. आयुष्याच्या ज्या ज्या वळणावरती तुम्हाला ज्या ज्या शुभेच्छांची गरज पडेल त्या सगळ्या शुभेच्छा मी तुम्हाला आजच देतो, कारण पुन्हा तुमच्या सगळ्यांशी संवाद होईल किंवा आपलं भेट होईल याची काही गॅरंटी नाही. आणि सगळ्या लोकांना मी पर्सनली ओळखत पण नाही, ठीक आहे. इंजिनिअरिंग इज व्हेरी ब्युटिफुल. टेक प्राईड इन युअर इंजिनिअरिंग अँड ट्राय अँड युटिलाइज युअर रिसोर्सेस टू मॅक्सिमम लेवल. यू हॅव यूट्यूब, यू हॅव लॉट्स ऑफ डाटा अवेलेबल विथ यू.
try and read more and more technical lectures, try and develop yourself as an engineer, because competition is very bad in today's environment. Lots of engineers are there. So if you try and focus on a proper goal, you can surely achieve your goal. My best wishes to all of you for your future. Thank you very much. Thank you, sir. सर लेफ्ट होना है थैंक यू सो मच नवल सर आई वुड लाइक टू एक्सप्रेस अवर हार्टफेल्ट ग्रेटिट्यूड फॉर स्पेयरिंग योर टाइम एज एन एक्सपर्ट फॉर अवर गेस्ट लेक्चर विद द टाइटल दैट इज पावर पॉइंट फेमिलराइजेशन योर काइंड प्रेजेंस इन अवर ऑनलाइन सेशन of a guest lecture encourages lot. Your session has encouraged a student for being an electrical engineer as well as a good humankind. So our students and our faculty will definitely take something from your expert advice and your great thoughts. Sir, I would like to thank you for being with us for this, and the same cooperation will be continue in the future. Okay, thank you so much, sir. Yes, sir. Sure, sir. Thank you. Yes, students, feedback link will be circulated in this session also, and in your WhatsApp group also. So please give your feedback to us so that we can cooperate well and